कफ सिरप देनी चाहिए कि नहीं? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि डॉक्टर बहुत खांसी आ रही है, दवाई दे दो कि रुक जाए, राइट। सो फिर से हम बेसिक से पेरेंट्स को एक्सप्लेन करते हैं, कफ इज़ गुड, राइट। खांसी कर रहा है ताकि जो भी कफ है वो निकल जाए। कफ सप्रेसेंट वी डोंट एडवाइज। पेरेंट्स को ऐसा लगता होगा कि हमने खांसी की दवा दे दी ठीक हो जाए, बट वो एंटीहिस्टामिनिक्स रहते हैं और या म्यूकोलाइटिक रहते हैं जो कफ को ढीला करके निकाल दें, राइट। बट वी डू नॉट एडवाइज कफ सप्रेसेंट। 4 साल के नीचे तो वी डू नॉट। उसके बाद अगर देना पड़ता है देन वी आर वेरी विजिलेंट कि कैसे। लेकिन जो कफ सिरप में भी सिर्फ एंटीहिस्टामिन्स ही होते हैं, Yes, जिससे थोड़ा yes. सा वो बच्चा को नींद नींद जैसा आ आए, वो सकता है, एलर्जी और इरिटेशन जो थ्रोट में हो रही है उसी को कम करता है। कफ को सप्रेस करना इज नॉट व्हाट वी Not- वांट। Watch full episode on Dr. Aanchal MD YouTube channel.